नमस्कार। चंदा की बारात जुगनू ले ज़मीं पर आ गए। आज आप लोगों को अपनी कही इस कविता के माध्यम से आपके बचपन की सैर कराने की कोशिश कर रही हूँ। आंखें बंद करके इस कविता को सुनिएगा और अच्छी लगे तो इसे शेयर भी करिएगा। मेरी चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दीजिएगा। बहुत ही सरल बोलचाल की भाषा में कही ये कविता है। इसमें कोई भी कठिन शब्द नहीं है। एक आध शब्द शायद कठिन लगे, उसके अर्थ बता दूंगी। भावार्थ तो आप खुद ही महसूस कर पाएंगे। तो अर्ज किया है कि बारिश अभी थमी ही थी, बारिश अभी थमी ही थी, मेघों में तारे थे गुम, झींगुरों की झाएं झाएं, दादुरों की थाप सुन, झींगुरों की झाएं झाएं, दादुरों की थाप सुन, लगा जैसे फलक से तारे उतर कर आ गए, लगा जैसे फलक से तारे उतर कर आ गए और चंदा की बारात जुगनू ले ज़मीं पर आ गए, चंदा की बारात जुगनू ले ज़मीं पर आ गए। नदियों की मध्यम गति में बह रहा संगीत था, नदियों की मध्यम गति में धीमे धीमे बह रही हैं नदियां, नदियों की मध्यम गति में बह रहा संगीत था और दूर माझी गा रहा कोई प्रीत भरा गीत था, दूर माझी गा रहा कोई प्रीत भरा गीत था। दर्द भरा नहीं गा रहा है, प्रीत भरा गीत था। नदियों की मध्यम गति में बह रहा संगीत था, दूर माझी गा रहा कोई प्रीत भरा गीत था। चांद लहरों पे थिरकता खुद पे ही इतरा रहा, चांद लहरों पे थिरकता खुद पे ही इतरा रहा। देख चंदा की अदा को नजारे शर्मा गए, देख चंदा की अदा को नजारे शर्मा गए और चंदा की बारात जुगनू ले ज़मीं पर आ गए। ओढ़ चूनर मोगरे की, ओढ़ चूनर मोगरे की अवनी भी इठलाई थी, ओढ़ चूनर मोगरे की अवनी भी इठलाई थी। हल्दी गेरू में सनी वो दुल्हन सी लजाई थी, हल्दी गेरू में सनी वो दुल्हन सी लजाई थी। ओढ़ चूनर मोगरे की अवनी भी इठलाई थी, हल्दी गेरू में सनी वो दुल्हन सी लजाई थी। जब मिट्टी गीली हो जाती है तो कहीं पीली दिखती है, कहीं लाल दिखती है, अलग अलग रंग दिखते हैं, थोड़ी थोड़ी कीचड़ भी हो जाती है बरसात के मौसम में। तो ओढ़ चूनर मोगरे की अवनी भी इठलाई थी, अवनी धरती के लिए कहा है। हल्दी गेरू में सनी वो दुल्हन सी लजाई थी, रात रानी हरी साड़ी पे सजे इठला रहे, रात रानी हरी साड़ी पे सजे इठला रहे। मालती बेला चमेली पवन को महका गए, मालती बेला चमेली पवन को महका गए और चंदा की बारात जुगनू ले ज़मीं पर आ गए। ये सभी फूल रात में खिलते हैं और बहुत खुशबूदार होते हैं। ज़्यादातर ये सफ़ेद या हल्के पीले रंग के होते हैं। तो जब वर्षा ऋतु होती है तो धरती तो यूं भी हरी भरी हो ही जाती है। तो उस हरी साड़ी पर ये खूबसूरत फूल जो बहुत खुशबूदार होते हैं वातावरण को महका देते हैं। ये रात में खिलते हैं और सुबह झड़ जाते हैं। तो ओढ़ चूनर मोगरे की अवनी भी इठलाई थी, हल्दी गेरू में सनी वो दुल्हन सी लजाई थी। रात रानी हरी साड़ी पे सजे इठला रहे, मालती बेला चमेली पवन को महका गए, चंदा की बारात जुगनू ले ज़मीं पर आ गए। और अंतिम है कि तड़ग ताल कूप कुइयां सब तरंगित हो गए, तड़ग ताल कूप कुइयां सब तरंगित हो गए, सब भर गए, सब में पानी भर गया।
तड़ग ताल कूप कुइयां सब तरंगित हो गए और तड़त की हुंकार से सब तार झंकृत हो गए। तड़त की हुंकार से सब तार झंकृत हो गए। तड़ग ताल कूप कुइयां सब तरंगित हो गए। तड़ित की हुंकार से सब तार झंकृत हो गए। तड़ित आकाशीय बिजली को कहते हैं। तड़ित की हुंकार से सब तार झंकृत हो गए। आह्लादित हो मयूर नर्तन को मचल गए। और जब बादल गरजते हैं, मेघ उमड़ते हैं, तो वन में मोर नाच उठते हैं, अपनी प्रेयसी को बुलाते हैं। तो आह्लादित हो मयूर नर्तन को मचल गए। सोए बीज अभी थे बाहें पसारे आ गए। सोए बीज अभी थे बाहें पसारे आ गए। चंदा की बारात जुगनू ले जमी पर आ गए। जो बीज धरती के तह के नीचे सोए होते हैं, वो भी प्रस्फुटित हो जाते हैं और अपने उनके बीज जो बाहर निकल के आते हैं, वो ऐसा लगता है जैसे बाहें पसारे हुए हों। तो तड़ग ताल कूप कुइयां सब तरंगित हो गए। तड़ित की हुंकार से सब तार झंकृत हो गए। आह्लादित हो मयूर नर्तन को मचल गए। सोए बीज अभी थे बाहें पसारे आ गए। चंदा की बारात जुगनू ले जमी पर आ गए। चंदा की बारात जुगनू ले जमी पर आ गए। कैसी लगी ये कविता बताइएगा ज़रूर। अभी विदा लेती हूँ। धन्यवाद।